अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये देख सकते हैं मैसी फर्गूसन 135 है दोस्तों। इसकी रिपेयरिंग कर रहे थे दोस्तों। इसके इंजन के जो पिस्टन और रिंग हैं वो दोस्तों नए लगा रहे थे। ये दोस्तों देख सकते हैं सिलेंडर हेड है, इसकी क्लीनिंग वगैरह की है दोस्तों। जब भी कोई भी पार्ट्स खोलें दोस्तों उसको अच्छी तरह साफ़ किया करें, उसको डीजल की मदद से साफ़ किया करें या पेट्रोल से। तो दोस्तों इसका जंग वगैरह सही तरह साफ़ करें। ये दोस्तों देख सकते हैं ट्रैक्टर का ये दोस्तों ब्लॉक साथ ही लगा हुआ है, बस इसके जो सिलेंडर हेड खोला है। और ये दोस्तों देख सकते हैं टैपेट कवर खुला पड़ा है, इसके अंदर जो इसका वाल का आम होते हैं दोस्तों वो पड़ा हुआ है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों ट्रैक्टर को भी। ये दोस्तों क्रैंक शाफ्ट इसके अंदर ही है दोस्तों। तो नीचे से चैम्बर खोल कर और ऊपर से हेड खोल के दोस्तों हमने पिस्टन बाहर निकाल लिए हैं। तो सारा खोलने की बजाय दोस्तों इस तरह निकालना आसान है, सारी उस पर काम नहीं करना पड़ता कि हर चीज़ अलग अलग खोलें। तो ये देख सकते हैं दोस्तों अभी इसके अंदर हमने नए पिस्टन और रिंग लगाने हैं। ये दोस्तों देख सकते हैं फ्रंट से टाइमिंग कवर उतार दिया था। तो ये दोस्तों देख सकते हैं राइट साइड दोस्तों इस ट्रैक्टर पे फ्रंट ब्लेड भी लगा हुआ है। ये देख सकते हैं आप असम्बली लगी हुई है दोस्तों, कनेक्टिंग रॉड पड़ा हुआ है। ये देख सकते हैं दोस्तों ये दोस्तों सलाफ और जनरेटर भी खुला पड़ा है। ये दोस्तों असम्बली है, लीवर असम्बली जो फ्रंट ब्लेड को कंट्रोल करती है दोस्तों। ये फिएट वाली लगाई हुई है। ये दोस्तों हाइड्रोलिक का पाइप आ रहा है जो फ्रंट ब्लेड के लिए प्रेशर वाला। तो ये दोस्तों इसका फ्रंट वाला जो हिस्सा है, फ्रंट वाले टायर वो पड़े हुए हैं। ये दोस्तों आगे फ्रंट ब्लेड भी आप देख सकते हैं। ये दोस्तों टाइमिंग गियर्स हैं और टाइमिंग कवर और साथ में एल पंप पड़ा हुआ है दोस्तों। एल पंप को भी अच्छी तरह साफ़ करना है दोस्तों जब भी आप खोलें ट्रैक्टर को। ये दोस्तों टैंकी देख सकते हैं और आगे ये टाइमिंग गियर भी पड़ी हुई है, टाइमिंग कवर भी है दोस्तों। जब भी चीज़ों को खोलें उनको अच्छी तरह उनकी इंस्पेक्शन करें दोस्तों, कि जो चीज़ मसले वाली हो उसको चेंज कर दें ताकि बाद में आपको एक दफ़ा खोला है तो दोबारा फिर ना खोलना पड़े। तो दोस्तों ये छोटे छोटे मसाइल होते हैं, इनको देख लें। ये दोस्तों फ्रंट ब्लेड देख लें, ये इसके साथ लगा हुआ है, इसकी कंडीशन देख लें। ये दोस्तों देख सकते हैं जो कैम शाफ्ट है दोस्तों, ये वाली जो वाल को अप डाउन करवाती है। ये देख सकते हैं दोस्तों ये दोस्तों हाइड्रोलिक जैक भी पड़ा हुआ है फ्रंट ब्लेड का।